तो ये देखिए, हरि बोल हरे कृष्णा, द व्यू ऑफ आवर ऑटम ट्रीज। ये अभी ग्रीन ही है और ये जो है रेड रेड हो गए हैं। और वो रहा द होल व्यू, द सन, इट्स 4, द सन इज शाइनिंग ब्राइट दो इट्स 4 PM, दिसंबर का सन। और प्रथम जी having his fun time while playing, and moon ready to peep out after 2 hours. And this is the corporate building. These are the corporate buildings all over. So and this is the parking lot. और ये हमारा अपार्टमेंट। हरि बोल हरे कृष्णा। एंड बर्डीज एज यूजुअल, मैं खाना प्रसादम लेकर आई हूँ और दे आर एंजॉइंग देयर, वी आर एंजॉइंग हियर। हरि बोल हरे कृष्णा।